दर्दनाक मौत हो गई। बताया जा रहा है कि युवक ने पटाखे चलाने के दौरान पटाखे के ऊपर स्टील का गिलास रख दिया और जैसे ही पटाखा धमाके के साथ फटा तो स्टील के गिलास के चीथड़े उड़ गए, जो युवक की छाती में जा घुसा, जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल युवक को जब इलाज के लिए जिला अस्पताल रुद्रपुर ले जाया गया तो चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। सूचना पर सिडकुल चौकी पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। ये 1 बजे अरविंद नाम का 18 साल का एक बच्चा आया है और